गाइज अगर आप एक पीसी बिल्ड करने की सोच रहे हैं तो 1 मिनट रुक जाओ, वीडियो को स्क्रॉल मत करो। जितने भी यूजर्स वेट कर रहे थे कि रैम के प्राइजेस कम होने वाले, तो ये आपके लिए बैड न्यूज़ है, क्योंकि रैम के प्राइजेस अब सारे हाइप हो रहे हैं। अगर आप बिल्ड करना चाहते हैं अपना पीसी, तो जून के लास्ट तक अपना पीसी बिल्ड कर लो, क्योंकि जुलाई के फर्स्ट वीक में आपको ये प्राइस जो है अप्रॉक्स 40% प्लस दिखेगा। लाइक कि जो रैम अभी सुटेबल हुआ था 16-17 हज़ार के बजट में, वही रैम आपको 22 से 23 हज़ार रुपए के बजट में मिलने वाला है। और तो और अगर आप 32 GB रैम लगा रहे थे और उसका कॉस्ट 34,000 35,000 के राउंड में जो था, वो अब आपको 44 45 या 43 के राउंड में मिलने वाला है। तो जितना जल्दी हो सके पीसी बिल्ड करो जून के महीने तक।